आज मैं बताऊंगा आपको कि आप क्या क्या मेडिसिन ले सकते हो कॉमन कोल्ड के लिए जनरली, पर पर्सनली ऐसी कोई सी को रिकमेंड नहीं है डॉक्टर कंसल्ट के बिना या मेडिकल हेल्थ एडवाइज़र के बिना की निगरानी में कोई भी मेडिसिन आप लेना सेहत के लिए एक हानिकारक होता है। तो ये रही कुछ मेडिसिन जो एक कॉमन कोल्ड के लिए आप 1 या 2 दिन का अगर तो यूज़ कर सकते हो। अगर ज़्यादा टाइम का है तो आप एक डॉक्टर पे ही जाना। डी कोल्ड टैबलेट, चेस्टन कोल्ड टैबलेट एंड विक सेक्शन 500, स्नीजी टैबलेट, कॉफसेट टैबलेट। ये मेडिसिन मैं पर्सनली किसी को रिकमेंड नहीं करता। थैंक यू सो मच।